तेबे आसंता 3 दिन राज्य में प्रबल वर्षा को नहीं किछि जिला येलो वार्निंग जारी करिछि पानिपाग विभाग। तेबे संपूर्ण खबरटी जानिबा पई भिडियोटी को शेष पर्यंत देखंतु। आउ जदि ता पूर्वरु आम चैनल चंदन ओडिया को एपर्यंत सब्सक्राइब करनाहांती तो एबे ही सब्सक्राइब कर दियंतु। आउ पाखरे थिबा बेल आइकन टी को दबाई दियंतु आगो एमती अपडेट खबर गुडी को सर्वप्रथम जानिबा पई। तेबे गत 24 घंटा है राज्य में वर्षार परिमाण वृद्धि पाइबा सह मौसुमी स्वाभाविक स्थिति को फेरी आसीछि। एबे आउ एक घूर्णिबलय दक्षिण बांग्लादेश एवं संलग्न अंचल में सृष्टि होइछि। आसंता 2 ରୁ 3 दिन भितर एक लघुचाप बलय उत्तर बंगोपसागर सृष्टि हेबार संभावना रही। फल आसंता 2 ରୁ 3 दिन धरी राज्य में वर्षार परिमाण एवं विस्तृति बढ़िबो। तेबे आज राज्यर प्राय स्थान में हल्कारु मध्यम धरणर वर्षा हेबो। केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, पुरी, कटक, खोर्धा, संबलपुर एवं देवगढ़ आदि जिले में अधिकांश स्थान में प्रबलरू अति प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। आउ एथिसह बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, ढेंकानाल, अनुगुल, केन्दुझर, कोरापुट, मालकानगिरी एवं सुंदरगढ़ आदि जिले में किछि स्थान में प्रबल वर्षा हेबो। आउ सेहीपरि 22 तारिख दिन अनुगुल, बौद्ध, सम्बलपुर, बलांगीर, बरगढ़ एवं कलाहांडी এই जिलागुड़िकर प्रबलरू अति प्रबल वर्षा हेबो। आउ कंधमाल, नुआपड़ा, ढेंकानाल, कटक, नयागढ़, जाजपुर, केन्द्रापड़ा एवं जगतसिंहपुर एसबू जिला मानकरे प्रबल वर्षा हेबो बोली आंचलिक पानिपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु सूचना दिया जायथिबा सह येलो वार्निंग मध्य जारी करा जायछि। आउ 23 तारिख आड़कू राज्य में वर्षार विस्तृति कमिबो, किंतु बरगढ़, नवरंगपुर, नुआपड़ा, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, सम्बलपुर, केन्दुझर, मयूरभंज एवं देवगढ़ आदि जिले में प्रबल वर्षार संभावना रही। आउ अन्यपटे एही लघुचाप शेष हेउ हेउ बंगोपसागर आउ एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हेबार आकलन करा जाउछि। फल जुलाई शेष आड़कू राज्य में भल वर्षा अर्थात 150 मिलीमीटर अधिक वर्षा हेबो। आउ एहा जुलाई मासर नियंटिया वर्षार स्थिति को किछि परिमाणर भरणा करिबारे सक्षम हेबो बोली आशा करा जाउछि।